गाइस, ये है एस्थालिन रेस्पायरेटर सॉल्यूशन। एस्थालिन रेस्पायरेटर किस काम आता है ये मैं आज आपको बता रहा हूँ। सिप्ला कंपनी का ये वायल आता है 15 ml का, 15 ml का वायल है। इसकी डोजेस काफ़ी हो जाती हैं दोस्तों। ये इंजेक्शन नहीं है, ये एक भाप लगाने वाली मशीन है, स्टीम जिसे बोलते हैं। नेबुलाइज़र मशीन से लगाते हैं। नेबुलाइज़र मशीन में दोस्तों इसको एक ढक्कन डाल दिया जाता है, और जिसको सांस की प्रॉब्लम हो, अस्थमा की प्रॉब्लम हो, खांसी ज़्यादा हो रही हो, सीने में जकड़न हो गई हो, या फिर पसलियाँ चल रही हो, उन सभी में एक अच्छा काम करती है। तो नेबुलाइज़र में इसको डाल के कम से कम 10 से 15 मिनट लगाया जाता है। तो नेबुलाइज़र मशीन डॉक्टर के पास होती है। सभी फेफड़ों की ज़्यादा कंडीशन ख़राब होने के बाद जब ज़्यादा दिक्कत होने लगती है, सांस लेने में तकलीफ़ होती हो, तो जब भी दोस्तों काम करती है। सांस की कोई भी दिक्कत हो गई हो, तो दोस्तों लंग्स में कहीं दिक्कत हो रही हो और सांस लेने में दिक्कत हो रही हो, तो ये बहुत अच्छा काम करती है। बहुत ही सस्ती दवाई है दोस्तों ये देखिए, केवल 11 रुपए की है, और इसमें कम से कम 8-10 डोज बन जाएंगी। इसका सॉल्ट होता है साल्बुटामोल नेबुलाइज़र सॉल्यूशन। साल्बुटामोल सांस में काम करता है, अस्थमा में काम करता है। तो दोस्तों जिन लोगों को सांस की दिक्कत हो, अस्थमा की दिक्कत हो, उसके लिए ये बहुत ही अच्छी दवाई है। तो थैंक यू दोस्तों। कोई सवाल आप हो तो कमेंट करें, और लाइक करें वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की जानकारी के लिए। थैंक यू।